दोस्तों, मेरा नाम सुकांत और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ऑल इन वन। दोस्तों, आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ मिनी ब्लूटूथ एयरफोन। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों इसकी प्राइस है 999 रियल प्राइस है। और दोस्तों ये अमेजोन पे मुझे 345 रुपीज़ का पूरा मिला है। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे पैकेज है, देख सकते हैं। दूसरे आप देख सकते हैं सेफ्टी और पैकिंग बहुत अच्छी है। दूसरी खोलता हूँ तो देख सकते हैं कलर गाइड मिला है। दूसरी पीछे चाइनीज है, मुझे नहीं समझ आया। ये आप देख सकते हैं गाइड है, इसे मैं साइड में रखता हूँ। दूसरी चार्ज कर सकते हैं, चार्जिंग के लिए केबल मुझे मिला है। और अंदर देखता हूँ और यहाँ पे अंतिम में मिल जाता है ईयरफोन जो आप फिर लगा सकते हैं। दोस्तों यहाँ देख सकते हैं इसका स्पीकर है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज सब्सक्राइब एंड लाइक द वीडियो। थैंक यू।